लेटेस्ट न्यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं। जयपुर स्पोर्ट्स डेस्क। महिला टी20 विश्व कप के फाइनल मुकाबले के तहत ऑस्ट्रेलिया और भारत भिड़ने जा रही हैं। मुकाबला 8 मार्च रविवार को मेलबर्न के एमसीजी क्रिकेट मैदान पर खेला जाएगा। मुकाबले को लेकर सबके जेहन में यही सवाल है कि अगर फाइनल में भी बारिश आती है तो फिर मैच का परिणाम किस तरह से निकलेगा। बांग्लादेशी बल्लेबाज लिटन दास ने बल्ले से मचाया तहलका, खेल डाली सबसे बड़ी पारी। बता दें कि भारत और इंग्लैंड का सेमीफाइनल मैच भी बारिश की वजह से रद्द हो गया था और जिसके बाद भारतीय टीम ग्रुप मैचों के प्रदर्शन के आधार पर फाइनल में पहुंची। बता दें कि फाइनल मुकाबले से पहले इन दिनों ऑस्ट्रेलिया में बादलों का डेरा है और मेलबर्न सहित कई शहरों में बारिश हो रही है। हार्दिक पांड्या ने फिर जड़ा तूफानी शतक, 20 मैच में 20 गगनचुंबी छक्के भी लगाए। हालांकि मौसम का पूर्वानुमान कहता है कि 8 मार्च को मेलबर्न में बारिश नहीं होगी। वैसे मौसम अचानक बदलता है और मैच के बीच में बारिश होती है तो ओवर कम कर दिए जाएंगे। बारिश से प्रभावित मैच को 15 से 10 ओवर का कराया जा सकता है। वैसे अगर बारिश की वजह से मैच में एक भी गेंद नहीं फेंकी जाती है तो फिर मैच अगले दिन यानी सोमवार को दोबारा खेला जाएगा। बता दें कि महिला टी20 विश्व के फाइनल के लिए रिजर्व डे रखा गया है और जबकि सेमीफाइनल मैचों के लिए ऐसा नहीं था। बता दें कि भारतीय टीम ने पूरे टूर्नामेंट में अब तक बढ़िया प्रदर्शन किया है और वे विजयी रही है। भारतीय टीम पहला टी20 विश्व कप खिताब जीतना चाहेगी। वहीं दूसरी ऑस्ट्रेलिया ने 4 की चैंपियन है और वे एक बार फिर खिताब की उम्मीद लेकर उतरेगी। सचिन तेंदुलकर के लिए बेहद खास है आज का दिन। 30 साल पहले क्रिकेट मैदान पर हुआ था ऐसा।